हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल दिशा एक्यूप्रेशर। दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा कि सर्दियों में छोटे बच्चों को सर्दी, ज़ुकाम, बुखार, खांसी और इन्फेक्शन बहुत तेज़ी से हो जाता है। तो आज हम आपको एक्यूप्रेशर में कलर थेरेपी द्वारा एक जनरल ट्रीटमेंट बताने जा रहे हैं, जिसको लगा कर रखने से बच्चों को इन सभी परेशानियों से राहत मिलेगी। इसके लिए आपको अपने दोनों हाथों की स्मॉल फिंगर और इंडेक्स फिंगर पर तीनों जोड़ों पर कलर लगाना है। सबसे नीचे वाले जोड़ पर आपको लाइट ब्लू कलर की रिंग बनानी है, बीच वाले जोड़ पर आपको ग्रीन कलर की रिंग बनानी है और ऊपर वाले जोड़ पर ब्लैक कलर की रिंग बनानी है। आप इसे डेली 8 से 10 घंटे बना कर रखें, तो आपके बच्चों को इन सभी परेशानियों में राहत मिलेगी। धन्यवाद।